गाइस कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत करता हूँ आपको मेरे एक और नई वीडियो में। अब हम लोग आ चुके हैं इंडियन बाइक कार ड्राइविंग सिटी गेम के अंदर। बड़ा अच्छा हम लोग अपनी कार के अंदर बैठते हैं। कार को लेकर चलते हैं। अपनी कार को यहीं पर रोकता हूँ। घंटी की खोपड़ी उड़ा देते हैं। कहाँ से गिरा दिया? वो कितनी ऊपर से गिर रहा हूँ।